अचारी भिंडी बनाने के लिए हमने सब्ज़ मिर्च, प्याज, टमाटर, भिंडी, मसाला जात और अचार मसाला लिया है। भिंडी और बाकी तमाम अशिया को हमने तैयार कर लिया है। अब हम देगची में घी डाल के गर्म करेंगे। उसमें थोड़ा सा गर्म होने पर इसमें प्याज डालेंगे और सब्ज़ मिर्च और इसमें टमाटर डालेंगे। ये हमने भिंडी शामिल कर ली। अब इसमें दूसरे मसाला जात जिसमें नमक, मिर्च मसाले और अचार मसाला हमारे पास मौजूद था वो डाल लिया। अब इसको 5 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। ये देखें मज़ेदार अचारी भिंडी तैयार हो चुकी थी, जिसे हम गरम गरम चपाती के साथ पेश करेंगे। अगर आपको आज की भिंडी पसंद आई है, अचारी भिंडी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।